बहुत ही मज़ेदार विदाउट कीमे के समोसे हम बनाएंगे, जो बनेंगे तो दाल से, लेकिन आप जब खुद खाएंगे या किसी भी मेहमान को सर्व करेंगे तो वो यही कहेंगे वाह कितने मज़ेदार कीमे के समोसे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ फरी, आप देख रहे हैं यानी कि खाने। आज मैं लेके आई हूँ रमज़ान स्पेशल में मज़ेदार से समोसे रेसिपी। तो चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। हमने लिया है 1 कप चने की दाल, इसे मैंने धोकर रखा है। इसमें हम 1 कप पानी डाल के इसे सोक करने के लिए रख देंगे 2 से 3 घंटे के लिए। इसे सोक करने के बाद हमने इसे पीस लिया है। अब मैंने एक पैन में 4 खाने के चमचे कुकिंग ऑयल डाला है। और इसमें एक दरमियाने साइज़ की प्याज चॉप करके हम ऐड करेंगे और इसे हल्का सा सौते करेंगे। इसके बाद हम इसमें टमाटर 1 अदद दरमियाने साइज़ का, इसे भी हमने फ़ाइन चॉप कर लिया है, और 2 से 3 अदद हरी मिर्चें, ये भी फ़ाइन चॉप कर ली गई हैं। इन तमाम चीज़ों को ऐड करने के बाद हम इसे थोड़ा सा भून लेंगे। हाफ टी स्पून सॉल्ट, हाफ टी स्पून चिली फ्लेक्स, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून रेड चिली पाउडर, गरम मसाला पाउडर 1/4 टीस्पून, हाफ टी स्पून चिकन पाउडर, और इसे हम 1 मिनट के लिए भूनेंगे। और फिर इसमें जो हमने दाल पीस के रखी थी वो हम इसमें ऐड कर देंगे। और इसे इस वक्त तक भूनना है जब तक ये दाल बिल्कुल खुश्क नहीं हो जाती। आप जब ये समोसे बनाएंगे तो आपको बहुत पसंद आएंगे, बहुत ही मज़ेदार बनते हैं। इसको खाने के बाद ऐसा लगता है कि हम कीमे के समोसे खा रहे हैं। ये देखिए ये दाल अच्छी तरह से खुश्क हो चुकी है। अब हम इसमें चॉप करे हुए पुदीना और धनिया ऐड कर देंगे और इसे मिक्स करके रूम टेम्परेचर पे आने देंगे। ये जब तक रूम टेम्परेचर पे आता है हम एक बैटर रेडी करते हैं जिससे हमने समोसे की पट्टी को लॉक करना है। थोड़ा सा आटा या मैदा कुछ भी ले लें आप और इसे पानी के साथ एक स्मूथ सा बैटर रेडी कर लें। ये देखें इसकी थिकनेस इतनी होनी चाहिए, इस तरीके से ये अच्छी तरह से लॉक कर सकेगा इस समोसे को। अब हमने समोसे की पट्टियाँ ली हैं, अब हम इसे इस तरीके से फोल्ड करते हैं और ये बैटर हल्का सा लगाते हैं, इससे ये लॉक हो जाएगा। अब हमने जो ये दाल की फिलिंग रेडी करके रखी है अब इसमें डालते हैं और इसे
अच्छी तरह से फोल्ड करके इसे समोसे की शेप दे देते हैं। इसी तरीके से तमाम समोसे को रेडी कर लेना है। तमाम समोसे रेडी हो चुके हैं। हमने ऑयल पहले ही से गर्म होने के लिए रख दिया था। हमें इसे मीडियम फ्लेम पे गोल्डन ब्राउन कर लेना है। एक करके हम तमाम समोसे को इसमें डालेंगे और इसे गोल्डन ब्राउन करेंगे। इसकी साइडें चेंज करते रहेंगे हम। ये देखें, ये ब्राउन हो गए हैं। अब हम इसे निकाल लेते हैं। अब जो बाकी सब बचे समोसे हैं हम वो भी इसमें डाल देते हैं। तमाम समोसे रेडी हो गए हैं। बहुत ही मज़ेदार से समोसे रेडी हो चुके हैं। आई होप आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।